अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की नेमतों से फैज़याब हो रहे होंगे। मेरी आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। दोबारा बात करूँगा मौसम की। मौसम ठंडा जा रहा है। ठंडे मौसम में जिस तरह इंसानों को नज़ला ज़ुकाम और खांसी हो रही है, तो इसी तरह जानवरों को भी ये चीज़ हो रही है। तो इसके लिए मैं आज एक शॉर्ट सी वीडियो आप बता रहा हूँ। दो तीन चीज़ें हैं मैंने आप लोगों को बतानी है। तो एक तो आप लोगों ने क्या करना है कि हमने आज का टॉपिक जो सिलेक्ट किया है मेरा, वो है जानवरों को सर्दी में अगर नज़ला ज़ुकाम खांसी ये चीज़ हो जाए तो हमने उसका तदारक कैसे करना है। तो आप लोग कुछ प्रिकॉशंस हैं, कुछ वो करेंगे, कुछ एहतियाती तौर पर हमने इंजेक्शन यूज़ करने हैं तो वो करें। तो मैं लो पोटेंसी इंजेक्शन आज आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों ने क्या करना है। सर्दी में अगर आप लोगों के जानवरों को आप देखें कि उसका नाक बह रहा है, बकरी खांसी कर रही है और उसको ज़ुकाम आप फील कर रहे हैं और ढीली ढीली महसूस हो रही है, तो आप लोगों ने टेरामाइसिन इंजेक्शन है, आप टाइलोफिन ले लें, टाइलोसिन ले लें, ये मुख्तलिफ नामों से आ रही है, ये आप ले लें और आप बकरी को 3 सीसी लगाएंगे हिफाजती तौर पर। अगर आपकी बकरी पहले से इन्फेक्टेड है, उसको नज़ला है, तो आप उसको बड़ी बकरी को 5 सीसी भी लगा सकते हैं। नहीं तो आप 3 सीसी सुबह लगाएं, 3 सीसी शाम को इंजेक्ट करें और 2 दिन आप ये इसको लगाएंगे तो उम्मीद है कि ये आप 2 दिन के अंदर ही इसका नज़ला ज़ुकाम ठीक हो जाएगा। और हल्की पतली अगर बुखार की शिकायत है तो वो भी ठीक हो जाएगी। अगर ये ठीक नहीं होता तो आप 3 दिन तक इसको लगा सकते हैं, 5 दिन तक लगाएं, फिर इसको 1 दिन में 1 दिन दफ़ा कर दें। जब आपकी बकरियां ठीक हो जाएं तो आपने इसको सिर्फ हिफाजती तौर पर लगाना है। आपने क्या करना है कि 1 हफ्ते के बाद 3-3 सीसी फी बकरी आपने इनमें से किसी एक इंजेक्शन को ले लेना है। ये सस्ते तरीन इंजेक्शन है और लो पोटेंशियल एंटीबायोटिक है। तो आप हर हफ्ते के बाद आपने हर बकरी को 3-3 सीसी इंजेक्ट कर देना है। तो इंशाल्लाह आप देखिएगा आपकी बकरियों को नज़ला ज़ुकाम खांसी और ये बुखार वाली कैफियत बिल्कुल नहीं होगी और ये बिल्कुल ठीक रहेंगी और ये गर्मी सर्दी जो है उनको सर्दी नहीं लगेगी। तो सर्दी से बचने के लिए आपने हिफाजती इक़दाम लाजमी करने हैं। अगर कोई बच्चा इन्फेक्ट हो जाता है तो उसको 1 सीसी आपने देना है। जब देंगे तो डरने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जानवर बहुत ज़्यादा ट्रबल फील करेगा। जिस तरह एंटीबायोटिक इंसान को लगाया जाता है तो जिस्म में सनसनाहट सी होनी शुरू हो जाती है और वोमिटिंग की कैफियत हो जाती है, तो चुभता है ये इंजेक्शन जानवर को आप लगाएंगे तो जानवर तड़पेगा, भागेगा, दौड़ेगा, दीवार में से लगेगा। तो आपने परेशान नहीं हो जाना कि आपने कौन सी गलती कर ली है, ये इंजेक्शन गलत लग गया। नहीं, कुछ गलत नहीं है। आप 2-3 मिनट बाद देखिएगा वो जानवर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आपने हिफाजती तौर पर जानवरों को ये इंजेक्शन लाजमी देने हैं और अगर आपने हफ्ते बाद ये देने हैं तो चंद सौ में आप अपनी बकरियों को बिल्कुल फिट और नॉर्मल रखेंगे, नॉर्मल रहेंगी और आपकी परेशानियां दूर करेंगी। और उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आप फ़ायदा भी उठाएंगे। मेरी वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। और अगर वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सदका जारिया समझते हुए इन वीडियोस को दूसरों तक की पहुंचाएं। मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मुझे आपकी दुआओं की, आपके तावन की ज़रूरत है। अल्लाह हाफिज़।